बैक कवर को पहले हटाओ, बाद में इसको, बाद में ये सब स्क्रू निकालो, बाद में बैटरी को निकालो। डिस्प्ले का जो ये है कोड है इधर है, ये देखो। बाद में डिस्प्ले को निकालो, ये देखो। हम बिना इंस्ट्रूमेंट का ही खोल दिया ये चाकू से। ये कोड जो है डिस्प्ले का ये निकलेगा बैटरी का नीचे से इधर, तो ये सब खोलना पड़ेगा, बैटरी भी खोलना पड़ेगा, ठीक है।